हेलो दोस्तों, देखिए आप देख पा रहे हो, आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल कार्तिक इलेक्ट्रॉनिक इंजीनियर पे। देखिए मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पे हमारे पास एक एलईडी है। ठीक है, तो देखेंगे यहाँ पे फोकस करेंगे। मैं आपको इसका एक बार रिमोट दिखा देता हूँ। ये देखिए हमारा सनस्वी का रिमोट है। ये हमारा सनस्वी का एलईडी है, जो कि हमारा 32 इंच का स्मार्ट टीवी है। ठीक है, इसमें ऑडियो की प्रॉब्लम देखने को मिल रही है। ऑडियो कार्ड है हमारा, जो आप देख पा रहे हो स्क्रीन पर। आज इसको कैसे लगाते हैं एलईडी टीवी में, इसी के बारे में बताने वाला हूँ। तो मैंने यहाँ पर कनेक्शन कर लिए हैं, ताकि वीडियो लंबी ना हो। तो मैं आपको समझा देता हूँ। यहाँ पे देखिए ये स्पीकर है, ये हमारे स्पीकर के दो वायर में साइड में लिखा हुआ है लेफ़्ट राइट आउटपुट। तो ये हमारे सिर्फ स्पीकर कनेक्शन करने इस पर। बाकी इसको हमको 8 से 24 वोल्टेज जो हम इसको इन कराना है, तो इस कार्ड को। ठीक है, तो फोकस करोगे, मैं आप जो बता रहा हूँ समझने की कोशिश करेंगे। ठीक है, तो स्पीकर को देखिए मैं लगाने की कोशिश करूँगा। सबसे पहले आप मीटर में फोकस करेंगे। सबसे पहले हम मीटर को हम कंटिन्यूटी मोड पर सेट करेंगे, और मैं आपको चेक करके दिखाऊंगा कि हमने कितने वोल्टेज इसको इन करा है। ठीक है, तो फोकस करेंगे स्क्रीन में। एक प्रोब को मैं सबसे पहले ग्राउंड कर देता हूँ। ठीक है, एक प्रोब को ग्राउंड करता हूँ और यहाँ पे वोल्टेज चेक करके दिखाऊंगा कितने वोल्ट हमने इसमें इन किए हैं। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे स्क्रीन में फोकस करेंगे, हमारा देखने को मिल रहा है 17 वोल्ट, 17.9299 वोल्टेज हमको देखने को मिल रहा है, जो हमने इस कार्ड में इन किए हैं ऑपरेट करने के लिए। ठीक है, तो 3 वायर जो हमारे ऑक्स से सीधे हमने उठा लिए हैं, जो हमारा ऑक्स होता है। ठीक है, सेम ऐसे कनेक्शन करने हैं, लेफ़्ट राइट और ग्राउंड। और बाकी 4 जो पिनें बची वो हमारे लेफ़्ट राइट स्पीकर की होंगी, जो सीधे कनेक्ट हो जाएंगी, वो आप समझ चुके होंगे। तो हमारी ऑक्स जो हम इसमें यूज़ करते हैं, ईयरफोन। ठीक है, तो कमेंट करके ज़रूर बताना कि इतनी छोटी वीडियो में नॉलेजफुल वीडियो हम लाने की कोशिश करी। एक छोटी सी वीडियो में इतने अच्छे से बताया। तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें दोस्तों। तब तक मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तो वीडियो कैसी लगी जो ताकि ज़रूर जाना दोस्तों। ठीक है, तो मैं आपको यहाँ पे दिखाई दिया है, साथ ही साथ ये हमारे कनेक्शन मैंने आपको दिखा रहे हैं। बार बार मैं आपको बता रहा हूँ, इसमें हम 8 से 24 वोल्ट हम इन करा सकते हैं। ठीक है, देखिए मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। 8 से 24 वोल्ट इसमें लिखा हुआ भी है, हमें लेफ़्ट राइट आउटपुट के है। ठीक है, बस यही मैं आपको इसमें बताना चाहता था वीडियो के माध्यम से। तो काफ़ी मतलब आसान तरीके से हम इसमें टीवी को हम रिपेयर कर सकते हैं।